East Medinipur in West Bengal has yet again put the spotlight on the Mamata government. A team of NIA officials were attacked by an unruly mob earlier today at Bhupatinagar area during a raid. A team of NIA went to conduct raids in connection with the blast case at Bhupatinagar. During this, an unruly mob attacked the team of NIA. Based on the complaint filed by NIA officials, FIR has been registered against the accused Manubrata Jana, his family members and other unknown people, and two accused have been arrested. West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee slammed the NIA, saying it was acting like an agent of the BJP, which he's gone on to say it was all BJP's dirty politics at play. BJP has hit out at the Mamata government over failure of law and order situation. The NIA vehicle's windshield was broken by the mob and an officer in the vehicle was injured. NIA officials were also stopped by local residents when they went for the raid. These officials had a heated argument with the residents. দিদি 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 ভূপতিনগরে এনআইএর উপর হামলা ফের দিদি দুজন তৃণমূল কর্মীকে অ্যারেস্ট করেছে আজকে। इलेक्शन कमीशन में हम लोग गए थे, दिल्ली में पहले दिन चिट्ठी भी दिए थे, फिर सोमवार को टीम भी मिली थी कि ऐसा कैसे होता है कि अभी एमसीसी चल रहा है, इलेक्शन कमीशन पूरे रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके हाथों में है, तो सीबीआई, ईडी, एनआईए, इनकम टैक्स, ये अगर पॉलिटिकल अस्त्र के तरह व्यवहार किया जा रहा है एक राजनीतिक दल द्वारा, बीजेपी द्वारा, ये हो कैसे सकता है? एमसीसी के चलते इलेक्शन कमीशन की परमिशन है, इलेक्शन कमीशन ने भेजा है तब तो अलग बात है, लेकिन ये तो अपने तरीके से चल रहा है। अटैक होनी नहीं चाहिए, लेकिन वास्तव में वहां पे हुआ क्या ये तो इलेक्शन कमीशन रिपोर्ट तलब करे। देखो भूपति नगर घटना अवांछित अनुभिप्रेत, किंतु एर पेछने एटा गभीर प्रेक्षित काज करछे। सीबीआई, ईडी, एनआईए एगुलो के बीजेपी व्यवहार करछे। एनआईए आमादेर काछे अभियोग छिलो किछुदिन आगे बीजेपी नेतारा তারা এনআইএ এর এক অফিসারের সঙ্গে বসে নাম ঠিক করে দিচ্ছেন পূর্ব মেদিনীপুর, অন্যান্য জেলা, যে এখানে এখানে তারা দুর্বল তৃণমূলের নেতাদের অমুক অমুক সংগঠককে ধরতে হবে, সামান পাঠাতে হবে, নিয়ে যেতে হবে। টুডে উইদাউট ইনফর্মিং দ্য লোকাল পুলিশ, লোকাল অ্যাডমিনিস্ট্রেশন, বাট ইনফর্মিং দ্য মিডিয়া, দে ওয়েন্ট টু দ্য প্লেস টু ক্রিয়েট অ্যান আনরেস্ট এন্ড দে ফেসড দ্য স্পন্টেনিয়াস অপোজিশন ফ্রম দ্য লোকাল পিপল। লেটার অন পুলিশ অ্যাডমিটেড দ্যাট আফটার the local police got the requisition, prior to that already that incident took place. That means it's a created game, it's a created drama. BJP wants to use these central agencies to create an unrest. That's why while going to a place, instead of informing the local administration, they are informing the local media and they are trying to create a narrative that the central investigating agencies are being harassed by common BJP, Trinamool people. NIA, ED, CBI, सही करे या गलत करे वो अलग बात है, लेकिन मैं कोई तर्क नहीं दे सकते कि जो हमला हो रहे हैं सही हो रहे हैं, क्योंकि हमारा देश में कोर्ट है, न्यायपालिका है, न्यायाधीश है। अगर कोई ईडी, सीबीआई को भेज बदल कर किसी पे कोई हमला करे तो ये फर्ज सुबह की पुलिस वालों को बनते हैं कि वो इनको रोके, जरूरत पड़े तो इनको भी हिरासत पे ले सकते हैं। लेकिन ये बहाना देते हुए बंगाल के गुंडे लोगों को मदद करने की जो तरीका निकाले जा रहे हैं दीदी की अगुवाई में, मैं उनका विरोध करता हूँ। पहली बार हुआ है क्या ईडी पर हमला हुआ कि नहीं, और सोना खाली की सच्चाई सामने आई कि नहीं आई? महिलाएं कितनी तंग होती थी, उनके साथ साथ अमानवीय व्यवहार होता था, और ऐसे एनआईए का हमला हो रहा है क्योंकि आतंकवाद जुड़े लोग पकड़ती है तो हमला होता है।
तो क्या ईडी, क्या सीबीआई, क्या आतंकवादी, सबको वहां संरक्षण मिलता है, यही तो है ममता जी का बंगाल। देखिए पश्चिम बंगाल में कानून व्यवस्था बोल के कोई चीज है ही नहीं, और ममता बनर्जी का प्रोत्साहन से पश्चिम बंगाल में गुंडा राज, उग्रवादी का राज कायम हो गया, और उस राज का कारण पश्चिम बंगाल में आज ऐसा स्थिति पैदा हो गया जो पश्चिम बंगाल में जनता का अभी निरापत्ता बोल के कुछ है ही नहीं। जो टीम के ऊपर हमला हो सकता है तो बंगाल का जनता का स्थिति कैसा है? तो इसीलिए हमने मांग कर रहा हूँ, जो लोग ऐसा किया उन लोगों खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो, और साथ साथ जो लोगों का निर्देश पे घटना हुआ उसके खिलाफ कड़े से कड़ा कदम उठाना चाहिए, ऐसा मांग हम लोग कर रहे हैं। बंगाल का स्थिति बहुत नाजुक है, इस घटना फिर हम लोगों को दिखा रहा है। War words between the Mamata government and the BJP once again. This controversy erupted after West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee warned against violence in the state ahead of Lok Sabha elections and Ram Navami. During a campaign in North Bengal, Mamata said that she respects Lord Ram a lot, but she doesn't want riots in Ram Navami and during the Lok Sabha polls. She's also gone on to warn that if there is any kind of violence, strict action is going to be taken by the police. BJP was quick to react though, hitting out at Mamata. BJP alleged that riots in Bengal take place at the behest of the TMC. She also went on to attack Mamata, saying that she fears losing the upcoming Lok Sabha elections and that's the reason she was doing vote bank politics. Kono danga korte deben na. 19 tarike protom vote rekheche keno janen? Annapurna puja ache 15 tarik. Amra shobai kori je pare. অন্নপূর্ণা মা তো দাঙ্গা করতে বলেনি। 16 তারিখে অষ্টমী আর রামনবমী, ওটাকে রামনবমী বলে, রামনবমী বলি, সেটা হচ্ছে 17 তারিখে ভোটের আগে দাঙ্গা বাঁধানোর খেলা। তারপরে রাম রাম করে, আমার রামের প্রতি অশ্রদ্ধা নেই, কিন্তু দাঙ্গা করবেন না, দাঙ্গা করে ভোট করবার চেষ্টা করবেন না। তাহলে মনে রাখবেন, দাঙ্গাকারীদের বিরুদ্ধে যত কঠোরতম ব্যবস্থা আমরা নেবই নেব, দাঙ্গাকারীদের ছাড়বো না। দেখিয়ে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় বঙ্গাল মে এক তুষ্টিকরণ নীতি কে তহত ওহাঁ সনাতনীয় কো পরেশান করতে, और इसका मतलब वो कह रही हैं कि दंगा उन्हीं के इशारे पर होता है, इसीलिए ऐसी बातें कह रही हैं। लेकिन ये तानाशाही रवैया, ये लगता है कोरिया के राष्ट्रपति किम जोंग की तरह तानाशाह बन गई हैं, और वो दिन दूर नहीं, ये बांग्लादेश और पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, वो नहीं बनेगा। इस बार चुनाव में आड़ पाड़ की लड़ाई होगी। उसके पास सब खबर पहले से आ जाते हैं, ऐसा खबर भी है, और एक बार बोले थे, और उस दिन सीरियसली वो ऐसा कुछ दंगा का राइट का घटना हुआ था, इंसिडेंट हुआ था। ममता बनर्जी तुष्टिकरण का राजनीति किया, और उसका अभी भरोसा है, 30% वोट का राजनीति का भरोसा है। लेकिन इस टाइम में मुझे लगता नहीं है कि 30% वोट का भरोसा वो नहीं कर पाएंगे, इसमें मुसलमान वोट भी उनका तोड़ रहा है। तो 30% वोट पूरा मतलब कंफर्म करने के लिए इन्होंने ये मतलब कुछ प्लानिंग किया है, और जो उन्होंने प्लानिंग किया है वो बीजेपी का मुंह से मतलब बीजेपी का प्लानिंग बोल के बोलते हैं, यही उनका पूरा सिस्टम चलता है। ममता जी ने कोई वहां पर लोकतंत्र की हत्या कर रही है बंगाल के अंदर, कोई भी अपने विरोधियों को जिस तरह से वहाँ पर अत्याचार किया जा रहा है, आप देख रहे होंगे वहाँ पर कोई वो प्रधानमंत्री के जो भी विकास की योजनाएं हैं उसको वहाँ की जनता को ढंग से लागू नहीं होने दे रही हैं, और वो तुष्टिकरण की राजनीति करती हैं, और वो कभी भी बंगाल वासियों को भले के लिए वो नहीं सोचती। ममता बनर्जी के द्वारा इस प्रकार के सवाल प्रधानमंत्री पर उठाना कि हम भाजपा जो है उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है अगर दूसरे राज्य में महिला का उत्पीड़न हो रहा है, ये बिल्कुल गलत है।
ममता बनर्जी में लॉजिक का अभाव तो है ही, लेकिन लॉजिक के अभाव से ज्यादा उनकी मंशा जो है कुमंशा है, और वो नहीं चाहती है कि संदेश खाली का सच, वो कभी नहीं चाहती थी कि संदेश खाली का सच बाहर आए, और आज जब वो आ गया है वो तरह तरह से उससे ध्यान भटकाने के लिए इस तरह के बयान दे।